अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो अभी हो रहा है 8:36 और माय मदर है स्लीपिंग। मॉम गेट अप एंड गुड मॉर्निंग, अस्सलामुअलैकुम, सत श्री अकाल, राम राम, केम छो, माजा माँ। चाय पीजिएगा ना। तो माय मदर हैज टू से नो। थोड़ा सा अदरक वाली चाय पी लीजिए। अभी ठंड बहुत बढ़ा हुआ है, बलगम, खांसी, सर्दी, ये सारी चीजें हो रही हैं। तो उसके लिए हम आप लोगों को एक घरेलू उपाय बताना चाहेंगे। तो पहले थोड़ा सा सरसों का तेल लेना है। अगर घी हो तो बेहतर है, अगर घी ना हो तो सरसों का तेल लेना है। उसमें थोड़ा सा अदरक को पका लेना है, थोड़ा सा किशमिश पका लेना है, थोड़ा सा सूखा हुआ नारियल पका लेना है और उसको ठंडा कर लेना है और उसको चबा चबा कर खाना है। ये औषधि को आप बना लीजिएगा। 3 दिन ही इसको खाना है। 3 दिन आप भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। बलगम, जुकाम, सर्दी, नजला, खांसी जड़ से खत्म हो जाएगा।